क्या आपको पता है कि आसमान में ये बिजली बनती कैसे है? जब जमीन से पानी गर्म होकर भाप की शक्ल में आसमान में चला जाता है और ऊपर ठंडी हवाएं होने की वजह से वो भाप पानी के बूंदे या आइस क्रिस्टल्स में बदल जाते हैं और वो आइस क्रिस्टल्स आपस में टकराते रहते हैं और हर एक टक्कर चार्ज बनाता है। ऊपर पॉजिटिव चार्ज और नीचे नेगेटिव चार्ज जमना शुरू हो जाता है। जब प्रेशर हद से ज्यादा बढ़ जाता है तो आसमान फट सा जाता है और वहां से बिजली हवा को चीर कर और काली रात को दिन में बदल देती है। और यह है आसमान का सबसे ताकतवर स्पार्क। क्या आपने चमकती बिजली देखी है? अगर वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब जरूर करना।